आज हम बनाने जा रहे हैं लेमन टी 4 कप। जिसके लिए हमें चाहिए ब्लैक सॉल्ट, जिंजर पाउडर, लेमन, हनी, पानी। सबसे पहले 1 गिलास पानी, उसमें 1 नींबू काट के डाल देने हैं। फिर उसमें काला नमक, जिंजर पाउडर उबलने के लिए रख देना है 5 मिनट के लिए। जब ये अच्छी तरह उबल जाएगा फिर इसको छान के हम छान लेंगे। अब इसमें हम 1 चम्मच शहद डाल के मिलाएंगे। इसे 3 बार लेने से खांसी ठीक हो जाती है और हमारी लेमन टी तैयार हो गई है। थैंक यू। लाइक एंड सब्सक्राइब प्लीज़।